अबे अबे सुन रे, मैं अदरक हूँ रे। छोटा सा टुकड़ा हूँ लेकिन सेहत का जबरदस्त डॉक्टर हूँ, समझा रे। जब तुझे सर्दी, खांसी और गले में दर्द पकड़ लेता है ना, बस मुझे चाय में डाल के पी ले। मैं तेरे गले को आराम दे दूंगा और खांसी भी कम कर दूंगा, समझा रे। और हाँ, मैं तेरे पाचन को भी तेज कर देता हूँ, क्योंकि मैं अदरक हूँ रे। ठंड भगाऊं और सेहत बनाऊं, समझा रे। अबे सुन रे, ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक कर और AI हब इंडिया को सब्सक्राइब कर ले, समझा रे।